आज 27 मई 2025 शाम को 5 बजे जो तूफ़ान आया है इस्लामाबाद में, उसमें ये मेरे ऑफिस से मेवरले सेंटर से आप देख सकते हैं एक दरख्त गिरा जिसके नीचे एक लोरी खड़ी हुई थी, जिसकी ये स्क्रीन डैमेज हो गई। पूरा दरख्त तने समेत जड़ से ही निकल आया और एक फॉर्चूनर जो है वो क्रॉस कर रही थी और उसके बोनट पे भी डेंट्स आए। लेकिन बहुत डेंजरस स्टॉर्म था आज का भी, बहुत तेज़ हवा थी और ये सीडीए वाले आए हुए हैं, उन्होंने गाड़ी रिमूव करके दी है उनको। और ये आप देख सकते हैं, मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ, गाड़ी की विंड स्क्रीन और पिलर जो है वो डैमेज हो गया।